Yeah.
ಸಮೀಪದ ಹಳ್ಳಿ ಊರಿನ ಸಮ ಮಹಾರಾಜಿ ವಾಸ್ತೆಗಳೆಲ್ಲ ಬೇಕುವೆ. ಮಹಾರಾಜಿ ಕಲ್ಕತ್ತೆ ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ಚಾಮರಾಜನಗರದಲ್ಲಿ ತೆರೆದ ರೋಡ್ ಕಲ್ಕತ್ತಾ ಸಪ್ತಲಕ್ಷ್ಯಾಡಿ ವೆಸ್ಟ್ ಬಂಗಾಳ ಉತ್ತೇ ಜನಕ್ಕೆ ಲೆದರ್ ಚಮಡಿದ ಕಂಬಿ ಪೂರೇ ಟೈಮ್ಲಿ ಗೀತ ಉತ್ತೇ ಹಿ ಮಹಾಪುರುಷನ ಸಂತ ಮಹಾಪುರುಷನ ಮಂಡಳಿ ದಿನ ಚೌಕದ ಸಮೇರ ಹೋ ಗಿಆ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨ ਨਾਥ ਜੀ ਦਾ ਬਚਪਨ ਦਾ ਨਾਮ ਘਰ ਦਾ ਨਾਮ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਭਾਨਾ ਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਕਥਨ ਹੈ ਜੋ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀ ਜੇਵਰੀ ਬਾਂਧੇ ਉਹ ਤੇਰੋ ਸਨ ਕਹਿਰਾ ਉਦਾਸ ਸ਼ੁਕ ਹੋ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਜੇਵਰੀ ਬਚ ਗਈ ਜੋ ਤੋ ਪ੍ਰੇਮ ਕਿਰਨ ਭਰ ਜਾਓ ਸਿਰ ਧਰ ਤਲੀ ਮਰੀਆ ਪਿਆਰ ਸਨੇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਤੋ ਐਸਾ ਪਿਆਰ ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਤ ਧੋਬੀ ਨਾਥ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਸਵੇਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਗਏ ਤੇ ਇਹ ਨਾਮ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਪਾਸੋਂ ਮਿਲਿਆ ਬਾਬਾ ਧੂਰੀਨਾਥ ਧੂਰੀਨਾਥ ਜੀ ਨੇ ਥਾਪਰਾ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਧੂਰੀਨਾਥ ਜੀ ਦਾ ਧੂਰੀਨਾਥ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਬਾਬਾ ਧੂਰੀਨਾਥ ਜੀ ਨੂੰ ਥਾਪਰਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਬਾਬਾ ਧੂਰੀਨਾਥ ਜੀ ਇਹ ਨਾਥ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੈ ਇੱਕ ਚਰਪਟ ਨਾਥ ਹੈ ਇੱਕ ਔਗਰ ਨਾਥ ਹੈ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਰਪਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾਥ ਹੈ ਉਹ ਕੰਨਾਂ ਚ ਬੁੰਦਰਾ ਪਾਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਚੀਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਚੀਰੇ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਔਗਰ ਨਾਥ ਹੈ ਉਹ ਕੰਨ ਚ ਚੀਰੇ ਨਹੀਂ ਪਵਾਉਂਦਾ ਭਾਵ ਬੁੰਦਰ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਉਹ ਨਾਦੀ ਪਹਿਨਦਾ ਨਾਦੀ ਚਰਪਟ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਨੇਹ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਹੈ ਔਗੜ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਗਰੇਜ ਕਰਦਾ ਪਰੰਪਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਔਗੜ ਨਾਥ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣਾ ਚੇਲਾ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੇਵੀ ਟੋਪੀ ਦੇਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਬੰਦਗੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਮਿਲਣਾ 12 ਸਾਲ ਵੀ ਤੈਂ ਭਗਤੀ ਬੰਦਗੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਕੇ ਫਿਰ 12 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਫਿਰ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹ ਪੱਕਾ ਇਹ ਕੱਚਾ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨਾਥ ਜੀ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਰਨ ਚ ਨਮਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨਾਥ ਜੀ 12 ਸਾਲ ਆਪਣੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਟੇਟਾਂ 'ਚ ਘੁੰਮੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਪੂਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਕਲਕੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਤੋ ਕਲਕੱਤੇ ਵੀ ਹੁਣ ਬਾਹਰੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੀ ਆਊਟ ਆਫ ਸਟੇਟਾਂ 'ਚ ਜਾਂ ਕੰਮ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲਿਆ ਬਦਲਾਓ ਕਰ ਲਿਆ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਗ੍ਹਾ ਸਿਲੈਕਟ ਹੋ ਗਏ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਕਾਰ ਛੱਡ ਗਏ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਲਕੱਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨਾਥ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਮਿਲਦਾ ਢਾਕਾ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੋ ਧਿਆਨ ਦਿਓ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨਾਥ ਜੀ 12 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਜਾ ਕੇ ਕੰਡੋਲ ਮੰਦਰ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਕਰਦੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਨਾਥ ਅਲੀ ਸੀ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ
महाराज जी ने 12 साल की इबादत की थी, उसके बाद फिर थापी दी थी, वैसे और काम करना पड़ा, फिर और 12 साल किया, फिर महाराज ने चरणा चिकाई केंद्र भी हजे कुछ और काम करना पड़ा, तो फिर 12 दिया 36 साल बाद जब अपने गुरुदेव सन्मत हुए तभी गुरु प्यारे ध्यान दो फकीर कुछ कह रहे हैं नोट करेगा तब तो देनी गौर फरमायो 36 साल की इबादत है भक्ति बंदगी है ते अपने मुर्शिद को कुछ करने वास्ते बाबा पूर्णा जी ने की पापड़ ले लिया है कितनी घटना आई होगी ਇਹ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਰਾਇਬਰ ਤੁਰਤਵਾਨ ਹੋ ਜਾਏ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਸਵੇਰ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸ਼ਿਸ਼ ਮੇਰਾ ਬਾਲਕਾ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਅੱਜ ਨਿਪੁੰਨ ਹੋ ਕੇ ਭਰਪੂਰ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਉਹ ਅੱਜ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹੈ ਤੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ दुश्मन मिले बाजार दुश्मन मिले बाजार तामी उजाड़िया दुश्मन मिले बाजार तामी उजाड़िया सज्जन मिले बाजार तामी गुलजार जंगल ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬੀਆਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚੇਲਾ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗੱਲ ਬੱਕੜੀ ਪਾ ਕੇ ਮਿਲੇ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲਾਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਪਿਤਾ ਆਪਣੇ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਚਾਹ ਲਾਡ ਕਰਦਾ ਹੈ 36 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਚੇਲਾ ਇੱਕ ਹੋਏ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰ ਹੋ ਆਪਾਂ ਬਣੇ ਬੁਣੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਵਾਨਾਂ ਪਾਸੋਂ ਜਦੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਮਪੜ ਦੇ ਬਾਣੀ ਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਤੋ ਹੀ ਮੋਹੀ ਮੋਹੀ ਚੋਰੀ ਅੰਤ ਹੈ 36 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਥਾਪੜਾ ਦਿੱਤਾ ਹਿੱਕ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਮੈਂ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤੂੰ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਫਰਕ ਰੇਖਾ ਨਹੀਂ तो ध्यान देना कभी तू तू करता तू गया मुझ में रहा ना हूं जब आप पर का मिट गया जब देखा आप अकेले कहते हैं ना और जो गियां के करना विच कच दिया मुंदरा मुंदरा दे विच मेनू तू दिसदा मैं जेड़े पासे बैठा मेनू तू दिसदा की किता दा ए ते जदों भी किसी नु पुछदे शीशे मोरे आईने मोरे क्योंकि की दिसया कहता मैं ਮੈਂ ਪਾਪ ਪਾਪ ਬੱਕਰੀ ਖਾਏ ਲੈ ਲਿਆ ਕੁਰਬਾਨ ਲੈ ਲਿਆ ਨਾਲ ਪੱਤੇ ਬੱਕਰੀ ਖਾਂਦੀ ਲੇਲਾ ਖਾਂਦਾ ਮੇਵਣਾ ਖਾਂਦਾ ਪਾਪ ਪਾਪ ਬੱਕਰੀ ਖਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨੀ ਖਾ ਜੋ ਨਾਲ ਬੱਕਰੀ ਖਾਤੈ ਤਾਂ ਕਾ ਕਿਆ ਹਵਾ ਇਹ ਹੁਣ ਫਕੀਰ ਸੋਚੇਗਾ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਚਾਂਗੇ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਬਸ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਚੰਦ ਸਾਈ ਖਾ ਸਕਦੇ ਕਸਾਈ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਟੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਤੋ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਚੰਪਾ ਤੁਝ ਮੇ ਤੀਨ ਗੁਣ ਅਰੂਪ ਰੰਗ ਅਰਵਾਸ ਕਿਸ ਦੁੱਤ ਕੇ ਕਾਰਨੇ ਭਵਨ ਬੈਠੇ ਪਾਸ ਰਸੀਆ ਮੁਝ ਮੇ ਤੀਨ ਗੁਣ अरूप रंग और वास जगा लगा के वीर को पाप बिठाए पास उन 36 साल बाद गुरु ने अपने पास बिठाया कूल बिठाया बकरी जी है और आशीर्वाद दिता है ये ते साडे कोल गुरु कह रहे हो आउंदे मगरवा चिर पई जांदे कहते बस फटाफट राख खले मेरा नाम चल रहा मारे कभी ना हो गए चले जो हम कहते थे सारा सारे ਕਿਉਂਕਿ ਟੂ ਕਰੇ ਟੂ ਮਾਚ ਦੇ ਬਾਬਾ ਪੂਰਨਾ ਜੀ ਨੇ ਵੇਟ ਕੀਤੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ
36 साल आप इंतजार की गल करिए, वेट की गल करिए, और भरोसे विश्वास से यकीन की गल करिए, और गुरु साहब ख्याल करना तो दसो देवी जो देव का मौका होगा असं सौ जाते हैं, तो जो सौन का मौका होगा वो देव वाला। कई बार ऐसा भी गल बनती है सत्संग उठ के चले जाता है, तो कई बार सुते उठा का आया भी मौका है, जीवीदार उन्ना चर कभी कामयाब नहीं हो सकता जे पर वो बत ना संभाल सके, जे बत का पता नहीं लगा। हर बत्ते नाम नबी जी सिख आगे जग आए आराम ये बातें आप पता नहीं फकीर की गुरु लोगों की सतगुरु की कदों मौज आ जानी है, तो गुरु प्यार हो तब चो देवी इनू इन्ने रिजर्वे बन गया है, इन्ना ये बिजी हो गया है, तो यह कहता भाई बस रेडीमेड ही समान चाहिए साढ़े वर्गा चेता भी यही कहता भी गुरु वो चाहिए जिहड़ा 90 साल तो उपर हो गए सियाल गुरु राणा चढ़ते साहब 3-4 महीने या 5 महीने ठंड होनी है गुरु के खंड के खूह के मर जाना डेरा से कभी आती है जमाना उल्ट हो गया। 36 साल वेट की थी 12 साल रहे साध की टोली तब आई एक बोली पर एक दी कोई पहचान नहीं करता एक दी कोई कदर नहीं करता एक दी कोई रिस्पेक्ट नहीं करता और एक दी कोई अहमियत नहीं जानता नहीं। अज आप एक बनने एक पहचान एक सिमरो नानका जो जंथा लिया समाए दूजा काहे सिमरिए जो जमे थे मर जाए पाप दूजे की आस अते लीक चाहिदी नहीं और एक ते विश्वास अते भरोसा जदों यकीना हो गया तो फिर गल बढ़ती है। कहते पै महाराज ने शब्द पढ़िया गुरां ने नहीं अपने तेन कौन लगावे पाप पर ध्यान दे ना नाल दी पंक्ति आ कहता पै गुरां ने होना खज बकवा बिना मरे 133 अंक पढ़ो साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव की कह रहा है कत्तक कर्म कमावे दोष न पावे जो परमेश्वर ते तुलिया व्यर्थ सबे हो खेल में कौड़े हो गए जितने माया ओ ते गुरु प्यारो इथे एक पिंड है नजदीक ही आ अपने जिन्हू आपा ए रहीमपुर कहते रहीमपुर आशीर्वाद दे कोल कोल दे कोल फरीदपुर दे कोल हां बल्ला दे नेड़े जी से होना दे लाल से होना दे आ नगर जेते वाली दे। वैसे सानू बड़ी खुशी आ साडे सज्जे खब्बे चारे पासे महापुरश महापुरश है आ चंद्र आ इधर मेहंदी है परले पासे पुआर आ उधर जीवनदास जी है इधर दुल्ली वाली सरकार आ। तो पहला संत बाबा गालीदास जी ने बरसावां दे कूते पूरा उत्थे तप कीता सी अकताई दे ए जागना दे आए होए गालीदास महाराज जी दे काकमला द्वारा ते बाबा फूला जी ने निशान साहब आप गड्या सी इथे। तो ए महापुरश एकया हालात दे मुताबिक प्रभु ए बाबा जी भी काही सारी चढ़ गया इधर बाबा जी भी चढ़ गया और फकीर की मौज है ये जिथे मर्जी डेरा मारन जिथे मर्जी आसन जमान जिथे मर्जी स्थान मारन खुली चुकी है ते उस नगर तो भी परिवार आया हुआ। तो करनाथ जी के परिवार जो इस वक्त परिवार मेंबर पंडाल च संगत बैठे है और वो कुरबाल खान तो गुरनाथ तो आए हुए है और इसे तरह आप रहीमपुर की गल करते हैं तो वो नाल शिवदासपुर है उस नगर तो भी परिवार आया हुआ है। ਇਹ ਪ੍ਰਾਣੀ ਪਰਿਵਾਰ ਪਰਿਵਾਰ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਆਣਦੇ ਸੀ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਕਰਨੀ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਆਓ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਨਾ ਲੈਂਦਾ।
अगर मैं भी जगह पे चल रहा है आज भी चल रहा है चार भी कर रहे सूते छा के आ रहे हैं उन्हों का बड़ा धन्यवाद है और सारे आस पास जितने भी स्थान है सारे का धन्यवाद है ये भी स्थान सारे वास्ते है एक किया करने बाबा बुद्धा जी की नहीं ये सारे की है तुम्हारी है जिस पूरे पे भी तुम्हारा ही है तुम्हारे वास्ते है सारे नहीं है कल एक व्यक्ति नहीं आओ तुसी ऐसी बेनती करिए सज्जन मित्र ना प्रीत पाते हैं तो प्यार पाते हैं लास्ट कोई ना कोई गल कहता लास्ट जो गल कहता तो फिर प्रॉब्लम आती है बोलो प्रॉब्लम हल करने वास्ते फिर कई बार सज्जन मित्र इस तरह एक दूजे को देख रहे हैं रुखी मिलती है मिलती है मिलती है बहुत ही मिलती है मार मिलती है काम मिलती है
देश अते विदेश च मिल दिया, हाथ अते मिल दिया, तां कहिंदे किसे बर्तन च मिलदी है जां किसे सोने चांदी दे बर्तना च मिलदी है, लेकिन मिलदी तां रोटी है। और चौवीं कहिंदे बाबा बोलना जी, एक प्रसादा एक और रोटी तुहाडी दित्ती हुई खा के तुहाडा सारा दा शुक्र अदा करदे गए है। बस आपां वी उहनां दे पाए हुए सोने ते चली अरदास बेनती इही करिए कि सच्चे पातशाह सानू भी किस्मत ते सोझी दे, साडा जीवन सफला हो जाए। ग्राम पंचायत का धन्यवाद है, तुम्हें सेवा करने का प्रबंधक का धन्यवाद है। प्रबंध बड़े बड़े करने बड़े औखे, नाले तो 37,000 रुपया दिता, पिया 50,000 दिता। वैसे असि कह दी 4-5 जमीर जगह मारी और रज दे नाई भाई जवाई साहब ही रहते पार्टी होती है। यह तो कुदरती महारानी ने आशीर्वाद दे अभी तक ना आ रख दो होर आया आ रख दो होर धन्यवाद है। तुम अपने बच्चों के मूह चो कट के खून पसीने की कमाई ना कमा कमा के तुम गुरु चरण से भेटा करते, असं थोड़ा देन नहीं दे सकते। तुम चढ़ती कला रहो, राजी खुशी रहो, जिते मर्जी रहो, बोलो बोलो प्रफुल्लित हो, पर इन्ना चेता रखो कि अपने बापू को अपने सतगुरु को कभी भुलना नहीं। वो तो बेमुखी हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद। बोले सत्कारयोग सत्संग जी, कुटिया तप अस्थान संत बाबा फूलनाथ महाराज जी, संत बाबा ब्रह्मनाथ महाराज जी, सतगुरु रविदास पब्लिक स्कूल पिंड जैतेवाली के पावन अस्थाना ते हर साल की तरह इस साल भी सालाना जोड़ मेला बहुत ही श्रद्धा सत्कार चावं खुशियां सदरां दे नाल पिंड जैतेवाली दियां समुचियां संगतां देश अते विदेश दियां संगतां दे सहयोग दे नाल बहुत ही श्रद्धा सत्कार सहित मनाया गया। उलीके हुए प्रोग्रामां अनुसार सवेरे ठीक 11 बजे लड़ीवार चल रहे अमृत बाणी सतगुरु रविदास महाराज जी के अखंड जापां के भोग पैण तो उपरंत खुले दीवाना के अंदर महान धार्मिक दीवान सजाए गए, जिस दे विच जिथे वड्डी गिणती दे विच देश अते विदेश की धरती तो संगतां ने पहुँच के शमूलियत की, सालाना जोड़ मेले दीआं रौनकां नूं वधाया। उत्थे पंजाब दे वख-वख डेरियां तो महान महापुरशां ने पहुँच के इस सालाना जोड़ मेले दीआं समूह संगतां नूं वधाईआं दित्तीआं। सो इस महान समागम को सफला करने वास्ते जिथे संगतां ने वड्डा सहयोग किया, उत्थे ठंडे मिठे जल दीआं छबीलां चाह पकौड़ियां दे लंगर गुरु के लंगर निर्विघन सारी दिहाड़ी निरंतर चलते रहे। और असीं अपने वालों और संत बाबा फूलनाथ पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट इंडिया जोर पजोके वालों अज्ज दे सुभाग्य समें ते सालाना जोड़ मेले दीआं महान खुशियां नूं सफला करने वास्ते सारियां संगतां दा धन्नवाद करते हाँ, जिथे अज्ज दे सुभाग्य समें ते बच्चों नूं विद्या दा चानण मनारा जो कि कुटिया तप अस्थान संत बाबा फूलनाथ महाराज जी के पावन अस्थाना विखे उसारे गए। और इस महान बिल्डिंगा वास्ते जिथे लगभग 500 बच्चे सतगुरु रविदास महाराज जी का कथन माधो विद्या है तकीन विवेक दीप मलीन सत विद्या को पढ़े प्राप्त करे सदा ज्ञान रविदास कहे बिन विद्या नरको जान अजान आदरणीय सत्कारयोग संत कृष्ण नाथ महाराज जी जो कि डेरा चेहरू के महान महापुरश ने उन्हों वालों ये अदारा जो चलाया जा रहा उस वास्ते भी वड्डा सहयोग दानी महापुरशा वालों किया गया। और महाराज जी वालों तो समुचे संत समाज वालों इस सुभागे समय पर पहुंची हुई संगतों का धन्यवाद करते हैं। सारी ही संगतों जिन्होंने इस महान कार्यों वास्ते अपन दसा नौह किरत कमाइया सफला किया उन्होंने गुरु घर की बख्शिश सरोपियां के नाल जरा बख्शिश की गई। और असी अपने वालों तो संत बाबा फूलनाथ पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट इंडिया जोर पजूके वालों ट्रस्ट के चेयरमैन आदरणीय सत्कारयोग संत कृष्णनाथ जी उन्होंने वालों और सतगुरु रविदास पब्लिक स्कूल पिंड जैतेवाली जिला जलंधर की समुची मैनेजमेंट कमेटी वालों और ग्राम पंचायत जैतेवाली वालों अज के सुभाग्य समय पर पहुंची हुई सारिया संगतों का धन्यवाद करते हाँ, जिन्हों के महान उद्यम उपराले सदका अज का यह महान प्रोग्राम खुशियां सहित संपन्न होया। सो साडे वालों बहुत बहुत धन्यवाद सारिया संगतों का, सारिया संगतों का धन्यवाद करते हुए आप सब संगतों जय गुरदेव, धन गुरदेव, जय भीम, जय भारत, जय संतां जी।